एक बार टीचर बच्चों से बोले, बच्चों तुम्हारे एग्जाम नजदीक आ गए हैं, क्या तुम सभी बच्चों ने एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर ली? तभी काव्या नाम की लड़की टीचर से बोली, सर मैंने इस बार एग्जाम की तैयारी सबसे अच्छी की है, क्योंकि मेरे पापा ने मुझसे कहा है कि अगर मैं इस बार क्लास में फर्स्ट आई तो वो मुझे वही चीज दिलाएंगे जो मैं मांगूंगी। टीचर काव्या से बोले, बहुत अच्छी बात है बेटा, तुम इस बार फर्स्ट जरूर आओगी। फिर टीचर ने राहुल से कहा, बताओ राहुल तुमने इस बार एग्जाम की कैसी तैयारी की है? राहुल टीचर से बोला, सर मैं इस बार एग्जाम में फेल होना चाहता हूँ। टीचर ने राहुल से पूछा, राहुल तुम फेल क्यों होना चाहते हो? राहुल ने टीचर से कहा, सर मैं मेरे पापा की वजह से फेल होना चाहता हूँ। टीचर ने राहुल से पूछा, राहुल तुम अपने पापा की वजह से क्यों फेल होना चाहते हो? राहुल टीचर से बोला, सर मेरे पापा ने मुझसे कहा है कि अगर मैं इस बार एग्जाम में अच्छे नंबरों से पास हो गया तो वो मुझे आगे पढ़ाएंगे, लेकिन अगर मैं फेल हो गया तो मेरे पापा मुझे आगे नहीं पढ़ाएंगे, मेरी शादी कर देंगे, इसलिए मैं फेल होना चाहता हूँ क्योंकि अब मैं शादी करना चाहता हूँ।